नमस्कार दोस्तों, यूसीन एंड्रॉइड गेम चैनल में सभी को स्वागत करती हूं। मैं हूं संजय, आपकी दोस्त। आज एक नया गेम मोड बारे में बताना चाहेंगे, आपको बताना है। तो आप खुद देख पा रहा है, ये बाइक रेसिंग का गेम है। बाइक स्टंट है, स्टंट रेसिंग करेंगे हम। यहाँ की सारी बाइक आपको मिल जाएगा, बहुत सारी कुछ अच्छी बाइक रेसिंग बाइक आपको मिल जाएगा देखने को लिए। और जो चाहते हैं आप खरीद कर सकते हैं, नहीं तो आपको खेल के पैसा जुगाड़ करना है और बाद में उसको ये क्या हम लोग दिखा रहा नहीं, मुझे नहीं चाहिए। तो देखिए यहाँ बहुत सारी बाइक है, आपको दिखा रहा हूँ। तो ये मेरा पहला वाला बाइक है। तो मैं नया गेम खेल रहा हूँ, नया इस मोड को खेल रहा हूँ, तो इसलिए मैं खेल नहीं पाएंगे। तो जो अच्छी बाइक मिला है वो खेल नहीं पाएंगे। तो यहाँ में स्टार्ट करेंगे और यहाँ की बहुत सारी लेवल मिल जाएगा। मैं अभी फ्री मोड में खेल रहा हूँ। उसके बाद हमको बहुत जितना है मतलब मिशन कंप्लीट करना है। तो यहाँ सारी खेल ख़त्म हो गया है, बाकी और क्या बताएंगे। तो गाइस, मेरा वीडियो देख के आपका पसंद हुआ तो ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तों को। अगर चैनल में न्यू है तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसा हो रोज़ वीडियो आपको मैं दे सकूँ आपको, ठीक है। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को मत भूलिएगा दबाने के लिए, क्योंकि बेल आइकन दबाने के बाद आपको पास नोटिफिकेशन पहले मिल जाएगा। मैं जब भी वीडियो पहले अपलोड करूँगा तो आपको पास पहुँच जाएगा जल्दी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ की बहुत सारी इंसान मिल जाता है जो अच्छी मतलब जो अच्छी ड्राइविंग करते हैं, तो उसके लिए मिल जाता है। जैसा क्या ये वाली ये लॉक्ड है, ये भी लॉक है, ये भी लॉक है, ये भी लॉक। क्या कहाँ क्लिक हो जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। ये सारी तो मेरे पास इतना सारी तो पैसा नहीं है, तो ये मेरे को पहले वाला इंसान ही सिलेक्ट करना है। तो चले स्टार्ट करें। यहाँ मेरे को फ्री राइड करने के लिए अभी दे रहा है। लॉक शॉप भी लॉक है, वो बहुत सारी, ये बहुत ही अच्छे। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, लिंक क्लिक करके आप डाउनलोड करके आप खुद ही मज़ा ले सकते हैं। और वीडियो को मेरा पूरा देखिए, ठीक है। तो स्टार्ट करें। यहाँ की बहुत सारी मिशन है, एक एक करके आपको मिल जाएगा। तो पता हो गया है आपको, और कैसे आपको खेलना है सभी जानते हैं। तो फिर भी मैं दिखा रहा हूँ इस वीडियो को, तो ठीक है। मेरा ये बाइक ड्राइवर क्या कर रहा है बाइक में बैठ के? अरे भाई ये क्या कर रहा है? मेरा व्यूअर देख रहा है, क्या कर रहा है आप लोग भाई? अरे क्या कर रहा है, क्या करेगा? अरे भाई रुक जा भाई, रुक जा भाई, इतना बदतमीज मत कर भाई यार। क्या कर रहा है भाई? अरे इसको क्या हो गया भाई? उसको संभालो भाई। अरे तुम चलाने के लिए आ रहे हो क्या, राइड करने के लिए आ रहा है? ये क्या बदतमीजी है भाई? हाँ, क्या कर रहा है? अरे भाई, क्या कहा, किसको मतलब मैं क्या बोलूँ आपको। तो गैस तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। कोई बात नहीं है, मैं थोड़ी मज़ा कर रहा था आपके साथ, और ठीक है चलें स्टार्ट करते हैं। आप भी डाउनलोड कर मज़ा कर ले सकते हैं वीडियो के अंदर। यार क्या है, क्या है, कहाँ लेके जा रहा है भाई। अरे क्या हो रहा है भाई? अरे बाप रे बाप। तो भाई यहाँ मैं बताऊँ आपको, बहुत सारी जो समुंदर की जो किनारे, बहुत सारी बहुत अच्छी, मतलब मुझे बहुत ही अच्छी लग रहा। अभी मैं जाने वाले थे, तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। क्या होगा समझ में नहीं आ रहा है। और यहाँ की ग्राफिक्स बहुत डिजाइन, मतलब मतलब जो सुंदर है ना, बहुत ही अच्छे लग रहा है मुझे। ओ सुपर। तो हम नेक्स्ट जाएंगे। नेक्स्ट में क्या मिल रहा है मेरे को? ओ गॉड यार।
तो गाइस वीडियो को देख के कैसे लग रहा है मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताओगे, और अच्छा लगा कि बुरा लगा ये सब मेरे को बताओगे, ठीक है। तो गाइस वीडियो आज इतना ही है, चले मस्ती करते हैं, ठीक है।